Hi guys, so today we are going to cover Tamil Nadu class 12 lesson 2, which is about Lord Cornwallis, who was in India, who was the Governor General of India from 1786 to 1793. Okay, so basically if we start about knowing something about him, so he was a close friend of the Prime Minister Pitt and of Dundas, the most influential member of the Board of Control. So basically what we are trying to say here, that this person was not like other persons. He was an aristocrat and he had good relations with the, you know, influential people in British. So basically this started the trend of introducing aristocrats in the Governor Generalship of India. So that is why this fact is very important, that he was a close friend of Prime Minister Pitt and of Dundas. So आप देख सकते हैं कि ये क्यों इम्पोर्टेंट हो जाता है इस चीज को बताना. He was not a normal person जिनको लाया गया था. ठीक है. Okay. See, my friend told me that I should speak in English so that it will help South Indian friends. So I will, you know, teach the part in English, but I'll just say some things in Hindi to keep the fun intact. Okay. तो मजा भी आना चाहिए ना पढ़ने में, इसीलिए. तो वो दोस्त थे काफी अच्छे पिट के और डंडस के. Second point, what we should notice here is that he was a remarkable soldier in the American War of Independence, and even he surrendered at Yorktown in 1781 before the American troops. His reputation was not spoiled. So basically here what we're trying to say is he had a very solid reputation before the British Parliament and before the, like, the whole Britain. So basically after even he lost the War of Independence, American War of Independence, due to his services, he was offered the Governor Generalship of India when he returned from that war. So here we can see the influence this person had, and he had like a great prestige, a great respect. So ये इंसान ऐसे नॉर्मल बाकी गवर्नर जनरल्स की तरह नहीं थे. इनकी बहुत अच्छी रेपो थी, होता है ना, बहुत अच्छे सोल्जर थे अमेरिकन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस में, तो इनकी काफी अच्छी रेपो थी. एक तरीके से आप कह सकते हैं कि इनके सर्विसेज के लिए ही इनको इंडिया में गवर्नर जनरलशिप दिया गया था, होता है ना. और एक तरीके से इंट्रोडक्शन था ये कि एरिस्टोक्रेट्स को आप घुसाएंगे गवर्नर जनरल इंडिया के बनाने में. ठीक है. ऑल्सो पिट्स इंडिया एक्ट वॉज अमेंडेड इन 1786, which enabled the Governor General to overrule the decision of the majority of his council if necessary. Aapko yaad hoga, when we were discussing Pitt's India's Act, we had mentioned in the demerits that the demerit, one demerit of the Act is that the Governor General could be overruled by his council because there were four members in the council and the majority would prevail. So basically the amendment was brought in 1786 so that the Governor General could have an upper hand in the council. Okay, and this actually helped our Governor General more. So basically आप देख रहे हो इनको सारे तरीके से हेल्प किया गया था कि आप गवर्नर जनरल बनो इंडिया के. उसके पहले ही उसी टाइम इन लोगों ने अमेंड किया एक्ट को ताकि इनके पास पावर्स हो अच्छे खासे. सो हियर वी कैन सी दैट व्हाई दिस पर्सन हैड सो मच, यू नो, इन्फ्लुएंस. तो आप देख सकते हैं इनके बारे में चीज. ही वॉज अ वेरी इंपॉर्टेंट पर्सन फॉर द ब्रिटिश ऑफिशियल्स, डेफिनेटली. ठीक है, आगे बढ़ते. ओके, तो अभी इनसे रिलेटेड जो सबसे इंपॉर्टेंट वॉर था वो था थर्ड मैसूर वॉर, 1790 से 92 के बीच में जो हुई थी टीपू सुल्तान के साथ. ओके, सो बेसिकली व्हेन द सेकंड मैसूर वॉर हैपेंड, देयर वाज अ ट्रीटी साइंड, ट्रीटी ऑफ मैंगलोर इन 1784. इन द लास्ट चैप्टर इट वाज मेंशन 1783, बट इन दिस चैप्टर इट वाज मेंशन 1784. सो बेसिकली यू कीप इन माइंड 1783 और 84. ओके, ट्रीटी ऑफ मैंगलोर 1784 एग्जिबिटेड the military strength of Mysore, exposed English weaknesses and the increased Tipu strength. अभी ये चीज हम क्यों बोल रहे हैं? ये हम लोग इसीलिए बोल रहे हैं क्योंकि जो वॉर की एंड हुई थी ना, वो डेफिनेटली डिफीट नहीं थी आपका मैसूर का. तो बेसिकली ऐसा दिखाया कि मैसूर हैड अ गुड मिलिटरी स्ट्रेंथ, तो वो ट्रीटी शोड दैट वहाँ पे वीक नहीं किया गया था मैसूर को, इंग्लिश वीक दिखा था वहां पे. और इसी वजह से टीपू हैड अ वेरी ग्रेट कॉन्फिडेंस दैट ओके नाउ आई कैन डू दिस, एंड
बेसिकली सी टीपू वॉज एंग्री ऑल्सो, टीपू काफी गुस्से में भी थे क्योंकि उनके फादर को हैदर अली को जो निजाम और मराठास थे दे बेसिकली ब्रोक हिज ट्रस्ट. सो ही वॉज वेरी एंग्री ऑन बोथ ऑफ देम एज वेल एंड बोथ द पार्टीज एज वेल. सो ही रियली वॉन्टेड टू थ्रैश देम एंड द इंग्लिश बिकॉज ही वॉन्टेड देम आउट ऑफ इंडिया. सो बेसिकली टीपू वॉज फ्यूरियस एंड ऑल्सो वॉज स्ट्रेंथेंड बाय द ट्रीटी ऑफ मैंगलोर्स सक्सेस. So now we can see that why the third Mysore war happened then, if everything was going well. I mean, but it was not going well because Tipu wanted English out of India. Okay, so the chief causes behind the war was that Tipu Sultan had strengthened his position by internal reforms. Unhone kafi internal reforms kiye taki unki jo position hai wahan pe wo aur strengthen ho jaye, wo acche se war mein aaye pure strength ke saath. Theek hai. Also, he seeked the help of France and Turkey, who were definitely not the allies of British. He wanted the help of France and Turkey to defeat British, and that's why he was sending envoys to them to receive help from them, because he felt that he knew that British had, you know, money power and military power. So he felt that if he could get help from external entities, then he could perform more well in ousting the British from India, in throwing them out of India. Okay, also he expanded his regions at the cost of his neighbors, and in which there was one Raja of Travancore who was an ally of British. So aap dekh sakte ho ki Tipu Sultan was determined ki mujhe kisi bhi tarike se British ko nikalna hai yahan se. Theek hai, to unhone France, Turkey sabse help manga, neighbors ko छोड़ के देखा उन्होंने, बस मुझे एक्सपैंड करना है. ठीक है, तो राजा ऑफ ट्रेवनकोर थे उनके एक नेबर्स में, वो ब्रिटिश के अलाई थे, उन्हें घंटा फर्क पड़ रहा था. ही वाज लाइक मुझे सबको भगाना है, मुझे खुद एक्सपैंड करना है, मुझे खुद स्ट्रांग बनना है. ओके, ऑल्सो इन 1789 देर वॉज अ ट्राइपार्टाइट अलायंस. व्हेन वी से ट्राइपार्टाइट अलायंस, इट मीन्स इट इज बिटवीन थ्री पार्टीज. सो द थ्री पार्टीज हियर वेर ब्रिटिश, द निजाम ऑफ हैदराबाद एंड मराठास. So this alliance was signed against Tipu. Okay, so you can see ki pura background ban gaya tha war ke liye, ki Tipu khud strengthen kiye ja rahe the khud ko, French or France or Turkey se help mang rahe the, British ke allies ko degrade kar rahe the. तो देर वॉज लाइक अभी वो एंग्विश, वो गुस्सा अब वो फूट फूट के बाहर निकलने का समय आ चुका था. ओके, तो ये जो वॉर हुई थी ये एक बार में ऐसे एकदम झटक से नहीं हुई थी कि हुई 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 और खत्म हो गई, नहीं, इसके तीन फेजेस थे. सो फर्स्ट फेज वॉज इन मे 1790. ओके, सो व्हाट हैपेंड इन मे 1790, द गवर्नर ऑफ मद्रास मीडोस ही डायरेक्टेड टू इन्वेड मैसूर. ठीक है, बट Tipu was prepared. Tipu Sultan, he halted the progress of the English troops, and this made the English to like have heavy losses. So basically again they were furious, but this did not subside the war. It actually brought more pressure on the British. And what happened that in second phase, just after a few months, December 1790, Cornwallis himself assumed command. He felt that no, this is not happening right, so I will myself go into this now. So marching from Vellore, he captured Bangalore in March 1791, but Tipu's brilliant strategies prolonged the war and Cornwallis was forced to retreat to Mangalore due to lack of provisions. So what we can see here, that Cornwallis assumed command so that he could just win it, but it did not happen that way because Tipu was very well prepared, and his strategies actually, even after Cornwallis captured Bangalore in March 1791, but the war could not end because Tipu's strategies helped to extend the war, and then Cornwallis was forced to retreat to Mangalore because he did not have enough resources to carry on the war. Okay, so you can see how it was strategically placed, that even if you can't fight your enemy, you can at least make them wait there, and after a certain time they'll go weak because nobody has that many resources at that point of time. So even if you just halt them, even if you just stop them at a particular point of time, after some point of time they have to go weak, and this was what Tipu Sultan did. Okay,
third phase, what happened? Now Tipu Sultan got weak in the third phase because Marathas sent aid to British to help the English forces. And then the English forces, obviously after getting the help, they could have the resources again. And then they occupied the hill forts near Srirangapatnam and seized it in Feb 1792. So basically, you see, if Marathas would not have provided the aid, the English forces were going helpless and they could have lost this war again. But it did not happen that way because Marathas did help them. And this is why we say, whenever we study about modern India, what we say is that British only utilized the disunity between the forces underlying in the Indian subcontinent. So you have to understand that. Also, we need to understand this fact also, that it was not India back then. So we cannot expect patriotism between Marathas and Nizams and everybody. But what we could expect was that even if you could just have an ally with your neighbor, then British would not be able to rule them, to divide them. But that was the lack of, sense of seeing the future, maybe, or lack of great leadership quality in the leaders of then the rulers of India. And that's why I think they could not see that what British was doing was to divide them and rule the area. So I think lack of foresight was a major, major reason behind the Indian, the whole story of modern India, the whole story before independence. Okay. तो मैं थोड़ा सा हिंदी में समझा देती हूँ जिन लोगों को इंग्लिश में थोड़ी प्रॉब्लम है उनके लिए कि देखिए फर्स्ट फेज में क्या हुआ था. मई 1719 में गवर्नर ऑफ मद्रास मीडोज ने मैसूर को इन्वेट कर लिया था, पर टीपू ने रोक दिया, टीपू सुल्तान ने इंग्लिश ट्रूप्स को, और इसके वजह से काफी लॉस हुआ था इंग्लिश ट्रूप्स का. सेकेंड फेज में दिसंबर 1790 में क्या हुआ कि कॉर्नवालिस ने खुद कमांड लिया. वो वेल्लोर से निकले मार्च करते हुए एकदम, और बैंगलोर को कैप्चर भी किया मार्च 1791 में. लेकिन टीपू ने इतनी अच्छी चाल चली कि उसके बाद वो लोग आगे बढ़ ही नहीं पाए. तो अभी एक जगह पर रुक जाने से क्या होगा, अगर वो काफी दिन रुक जाएंगे तो इतने तो रिसोर्सेस लेकर चले नहीं होंगे वो लोग, तो उनके रिसोर्सेस खत्म होने लगे. तो इसीलिए फिर कॉर्नवालिस को वापस मैंगलोर जाना पड़ा था. फिर एक्चुअली में अगर ये रह जाता तो ये वॉर शायद टीपू सुल्तान के फेवर में चला जाता, बट ऐसा हो नहीं पाया क्योंकि थर्ड फेज में मराठास ने हेल्प भेज दिया इंग्लिश फोर्सेस के लिए, और जिसके वजह से फिर मराठास वापस से मार्च किए और वो लोग हिल फोर्ट्स जो थे श्रीरंगापट्टिनम के वहां पे, जहाँ पे टीपू सुल्तान छिपे हुए थे शायद, तो वहां पे उन्होंने उसको सीज कर लिया फेब 1792 में. ओके, तो इसके बाद हुई नाउ द ट्रीटी ऑफ श्रीरंगापट्टनम 1792 वाज साइंड टू एंड द वॉर, इन विच ऑब्वियसली द ब्रिटिश टुक लाइक इट वाज अ ग्रेट एनिमिटी बिटवीन टीपू सुल्तान एंड ब्रिटिश हैड लाइक थ्रैश्ड टीपू सुल्तान लिटरली, बिकॉज टीपू सुल्तान हैड टू गिव अप हाफ हिज डोमिनियंस, हाफ हिज एरियाज. War indemnity of 3 crore rupees. He had to give 3 crore rupees for the war. He had to surrender 2 of his sons as hostages to the English. This was brutal, literally brutal for Tipu Sultan. He had to surrender his sons, just imagine. And both sides, this was the only soft part of the treaty, that both sides had to release the prisoners of war. ओके, सो आप देख सकते हो कि जो ट्रीटी ऑफ श्रीरंगापट्टनम 1792 साइन हुई थी, ये बहुत ही ब्रूटल थी. ब्रिटिश ने बहुत ही भयानक तरीके से टीपू सुल्तान को थ्रैश किया था. उनको, टीपू सुल्तान को अपनी हाफ एरियाज, अपनी डोमिनियंस देने पड़े, 3 करोड़ रुपए देने पड़े वॉर इंडेमनिटी के तौर पे. फिर दो अपने जो उनके दो बेटे थे उनको भी उन्हें हॉस्टेजेस की तरह इंग्लिश को देना पड़ा था. तो दिस वॉज रियली रियली ब्रूटल. बस एक ही सॉफ्ट भी नहीं बोल सकते, इट वॉज काइंड ऑफ अ मिडिल लाइन जो है वो बस यही थी कि दोनों साइड को जो प्रिजनर्स ऑफ वॉर थे उसको रिलीज करना था. ओके, एंड आफ्टर दिस वॉर हैपेंड द ब्रिटिश गॉट रियली स्ट्रांग एंड दे सिक्योर्ड अ लार्ज टेरिटरी ऑन द मालाबार कोस्ट. मालाबार कोस्ट इज द केरला वन. ओके, एंड इन एडिशन दे ऑब्टेन्ड द बारामहल डिस्ट्रिक्ट एंड दिंडुगल. सी, बिकॉज as per the treaty you can see that Tipu had to give up half his dominions, so now you get that from where these areas are coming. So these were
Tipu's areas, which the British got. So you can see the Malabar coast, they secured a large territory on the Malabar coast, they obtained the Baramahal district and Dindugal. Just remember these names. तो आप देख सकते हो कि बहुत फायदा हुआ ब्रिटिश वालों को, उन्होंने टीपू सुल्तान के हाफ डोमिनियंस ले लिए, जिसके वजह से वो लोग मालाबार कोस्ट पे लार्ज टेरिटरी सिक्योर कर पाए और बारामहल डिस्ट्रिक्ट मिला उन्हें, दिंदुगल मिला उन्हें. ठीक है, सो या सी मैं इंग्लिश और हिंदी दोनों में बोल रही हूँ सो दैट किसी को प्रॉब्लम ना हो. साउथ इंडियंस कैन लिसन इन इंग्लिश एंड गेट हेल्प, और जिन्हें इंग्लिश समझ में नहीं आ रही वो हिंदी में समझ सकते. ठीक है, ओके. Okay, so the administrative reforms which were brought was purification of the civil service by the employment of capable and honest public servants. So you know when we talk about Cornwallis, the first thing which is talked about him when it is talked about reforms is the reforms he brought in the administrative service, in the civil service. So that's why he is often remarked as the father of Indian administrative service. So he purified the civil services because there was like a lot of corruption and all, so he employed capable and honest public servants, and in fact he encouraged honesty in the civil servants. Also he increased the salaries of company servants, because what he observed that because of low salaries of company servants, they were engaging in private trade, corrupt practices. So he wanted that if the salaries are good enough for company servants, then he could prevent them from engaging in any kind of, you know, commercial or corrupting activities. Okay, and the third reform was foundation of Indian civil service, as I told you, because he made the appointments mainly on the basis of merit. Okay, mainly on the basis of merit. So this was nothing to like related to now that the influence would not work now. It was, the appointment was to be on the basis of merit. So that's why whenever we talk about reforms of Cornwallis, the, you know, the most important part is the administrative reform he brought in the civil service especially. Okay, and the fourth part is that he separated the three branches of service. You know, basically earlier what happened that the collector of the district, he was also you know responsible for collecting the revenue. As you can see, the name was collector. Okay, so he was also responsible for collecting the land revenue and for the judicial decisions. But Cornwallis removed that. He was very much influenced by Montesquieu separation of powers. So he felt that the functions should be separated. So he separated commercial, judicial and revenue functions of service, and hence the collectors were deprived of the judicial powers. Now they would only have to collect the revenue. Okay. सो अभी मैं फटाफट एक बार हिंदी में समझा देती हूँ. जो एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स की जब भी बात करते हैं हम कॉर्नवालिस की, तो सबसे इंपॉर्टेंट इन्होंने जो रिफॉर्म्स लाया था वो था एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस में, सिविल सर्विसेज में. ठीक है, तो पहला तो इन्होंने किया कि इन्होंने सिविल सर्विसेज में बहुत प्योरिफिकेशन लाया, यू नो ऑनेस्ट लोग लाए, केपेबल लोग लेकर आए. इन्होंने बहुत इंकरेज किया था एक्चुअली किया ऑनेस्टी को. ठीक है, होता है ना रिवॉर्ड्स मिलते थे ऑनेस्टी के लिए, और इन्होंने सैलरीज बढ़ा दिए कंपनी सर्वेंट्स के, क्योंकि इन्होंने नोटिस किया था कि कम सैलरीज होने की वजह से कंपनी सर्वेंट्स क्या करते थे, प्राइवेट ट्रेड करते थे, करप्शन में इन्वॉल्व हो जाते थे. तो उनको लगा कि अगर मैं सैलरीज बढ़ा देता हूँ तो ये सारी एक्टिविटीज रुक जाएंगी, हम लोग उनको इनकरेज कर पाएंगे कि आप सैलरीज से काम चलाओ, फालतू चीजें मत करो. ठीक है, तो ये चीजें किया गया. फिर सिविल सर्विसेज का जो मैंने कहा, इनको इन्होंने फाउंडेशन रखा कि अब जो है, अब जो अपॉइंटमेंट्स होंगे वो मेरिट पर होंगे. होता है ना ये इन्फ्लुएंस वगैरह पे नहीं होगा, ब्रिटिशर्स ही बस नहीं आएंगे, वैसे नहीं होगा, मेरिट पे होगा, एग्जाम होगा, उसके थ्रू हम लेंगे बच्चों को. ठीक है, ओके. दूसरा चीज था कि सेपरेशन ऑफ द ब्रांचेस ऑफ सर्विस किया गया. ये एक्चुअली काफी इन्फ्लुएंस थे, एक फिलोसोफर थे मॉन्टेस्क, उनका सेपरेशन ऑफ पावर्स का प्रिंसिपल से ये बहुत इन्फ्लुएंस थे. उन्हें लगा कि नहीं, होता ना स्पेशलाइजेशन ऑफ सर्विस होना चाहिए, तो इसीलिए कमर्शियल, जुडिशियल और रेवेन्यू सर्विसेज को अलग अलग कर दो. पहले क्या होता था कि कलेक्टर्स ही आपका रेवेन्यू भी कलेक्ट करते थे और जुडिशियल डिसीजंस में भी लेते थे, लेकिन अभी वैसा नहीं था. अब क्या किया गया कि कलेक्टर सिर्फ लैंड रेवेन्यू कलेक्ट करेंगे, उनके जुडिशियल पावर्स को छीन लिया गया. ठीक है, ओके. ओके, जुडिशियल रिफॉर्म्स की जब बात करते हैं तो कॉर्नवालिस डिड लाइक द जुडिशियल रिफॉर्म्स वर कैरिड आउट बाय कॉर्नवालिस विद द हेल्प ऑफ सर विलियम जोन्स,
who was a like very popular judge at that time. And also, if you remember when we were studying in the last chapter, then the Sadar Diwani Adalat was a civil court, and Sadar Nizami Adalat was a criminal court, the highest civil and criminal courts basically, which were established at Calcutta. And these were presided both were not presided by Governor General and Council, if you remember clearly. Okay, the Diwani Adalat, the civil Adalat, was presided by the Governor General and Council, but the Nizamat, the criminal court Adalat, was presided by an Indian judge assisted by the Governor General and Council. But now this was changed by Cornwallis. He did that, no, both the civil and criminal, Diwani and Nizamat, both will be presided by the Governor General and his council. Okay. Then four provincial courts of appeal were established at Calcutta, Dhaka, Murshidabad and Patna. Okay, and each were established under three European judges assisted by Indian advisors. So we can clearly see that what Cornwallis did was deprive the Indian judges of their powers, because the Indian judges were actually brought at the lower level. No Indian judge was there at the higher level, if you can see. So basically, we cannot consider these as judicial reform if we think about India itself. According to Cornwallis, this was a good reform. I am not sure what was the idea behind it. Okay. Also, the district and city courts, they had to function under a European judge. So as you can clearly see, everywhere there is European judge at the top. Okay, yeah. And the point I highlighted before, that the Indian judges or munsifs, they were appointed to all the courts at the bottom of the judicial system. So everyone, all the Indian judges or munsifs, as they were called, they were brought at the bottom of the judicial system. Nobody was at the top now. Also, in criminal cases, Muslim law was improved and followed, but in civil cases, both Hindu and Muslim laws were followed according to the religion of the culprit. Okay. Also, Cornwallis was not very fond of barbaric punishments. He was empathetic in that manner. So he abolished mutilation and trial by ordeal. Trial by ordeal is like trial by a very painful process, where if the matter would be of life or death, and if the person survived, then he was innocent. Okay. So he just removed all these barbaric punishments. And also, the main reform which I felt was reform apart from the barbaric punishment was that the all officials were answerable to the courts. So it would not be an arbitrary rule of the officials. Okay. मैं एक बार हिंदी में फटाफट समझा देती हूँ आपको judicial reforms जो जलाए गए थे. पहली बात तो ये कि जो सदर दीवानी अदालत और सदर निजामत अदालत थी, ठीक है, तो आपको याद होगा कि सदर दीवानी अदालत सिविल के लिए था और सदर निजामत अदालत क्रिमिनल के लिए था. तो पहले सदर दीवानी अदालत जो था वो आपका गवर्नर जनरल और काउंसिल ही प्रिसाइड करते थे, लेकिन सदर निजामत जो क्रिमिनल कोर्ट था वो आपका इंडियन जज प्रिसाइड करते थे, असिस्टेड बाय द नॉमिनेटेड बाय द गवर्नर जनरल एंड हिज काउंसिल. तो यहाँ पे आप देखते हैं कि इंडियन जज को भी दिया गया था पावर वैरन हेस्टिंग्स के टाइम में, लेकिन कॉर्नवालिस ने क्या किया, उन्होंने किया कि नहीं, दीवानी और निजामत जो हाईएस्ट कोर्ट थे सिविल और क्रिमिनल एट कैलकटा, ये दोनों ही गवर्नर जनरल और काउंसिल ही प्रिसाइड करेंगे. जैसा कि मैंने आपको कहा कि जो पिट्स इंडियाज एक्ट 1786 था जो अमेंड किया गया, वो किया ही इसलिए गया था कि गवर्नर जनरल की पोजिशन को स्ट्रॉन्ग किया जाए, विच इज क्लियरली रिफ्लेक्टेड इवन इन द रिफॉर्म ऑफ कॉर्नवालिस. और जो एक चीज आप देखोगे कि इन्होंने हर जगह पे सबसे टॉप पे सिर्फ यूरोपियन जजेस को रखा, सारे इंडियन जजेस नहीं दिखेंगे आपको ऊपर में, सारे इंडियन जजेस और जैसा हम उन्हें मुनसिप्स भी बोलते हैं, वो सब बॉटम ऑफ द जुडिशियल सिस्टम में आ गए, ठीक है. और आपको पता है कि अभी कलेक्टर को जुडिशियल पावर से हटा दिया गया, तो इसीलिए डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स बनाए गए, लेकिन उसमें भी यूरोपियन जज रहते थे ऊपर में. फिर आपके जो फोर कोर्ट्स ऑफ अपील आए, प्रोविंशियल कोर्ट्स ऑफ अपील, आपका ढाका, मुर्शिदाबाद, कैलकटा और पटना में, वहां पे भी हर में ऊपर में
तीन यूरोपियन जजेस होते थे, तो आप देख सकते हो कि हर जगह ऊपर में यूरोपियन जजेस थे. ओके, फिर क्रिमिनल केसेस की बात करें तो मुस्लिम लॉ को इम्प्रूव किया गया और वो फॉलो हो रहा था. सिविल केसेस की जब बात करें तो हिंदू और मुस्लिम दोनों लॉस फॉलो हो रहे थे, जो भी जिसका रिलीजन था उस हिसाब से. ठीक है, हिंदू का हिंदू, मुस्लिम का मुस्लिम लॉ फॉलो होता था. बाकी कॉर्नवालिस वॉज नॉट वेरी लाइक, वो बहुत वो होता ना एकदम तकलीफ वाले पनिशमेंट्स में बिलीव नहीं करते थे, उन्हें पसंद नहीं था. तो उन्होंने जो म्यूटिलेशन होता है ना, बॉडी पार्ट्स वगैरह ऐसे हटा वटा देते हैं, फिर ट्रायल बाय ऑर्डिल उसको भी हटाया. ट्रायल बाय ऑर्डिल में होता था कि लाइफ और डेथ टाइप का एक पनिशमेंट देंगे, और अगर बंदा सर्वाइव कर गया तो वो इनोसेंट था. तो पेनफुल होते थे ये प्रोसेसेस, तो इसको कॉर्नवालिस ने एबॉलिश किया था. और जो एक एक्चुअल रिफॉर्म जो मुझे फील हुआ वॉज कि सारे जो ऑफिशियल्स थे वो आंसरेबल थे टू द कोर्ट्स. होता है ना, जैसे आज के टाइम में भी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में हम देखते हैं कि हमारे में सुप्रीम कोर्ट इज द हाईएस्ट यू नो जुडिशियल वॉइस. तो कुछ भी हमारे देश में गलत होता है, वी कैन टेक इट टू सुप्रीम कोर्ट. तो वो चीज कॉर्नवालिस ने भी एक तरीके से थोड़ा सा किया था. कॉर्नवालिस ने कि ऑफिशियल्स की मनमानी ना चले, वो कोर्ट्स को आंसरेबल हो, अगर वो कुछ भी गलती करे तो कोर्ट्स को वो आंसरेबल हो. ओके ओके. और एक जो बहुत इंपॉर्टेंट है कॉर्नवालिस से रिलेटेड, वो है कॉर्नवालिस कोड. ये जो कोड बोलते हैं, दिस इज सिंपली ओके, द कॉर्नवालिस कोड वॉज डेवलप्ड विद द हेल्प ऑफ जॉर्ज बार्लो. ओके, सो वन थिंग वी शुड ऑलवेज रिमेम्बर दैट कॉर्नवालिस वॉज वेरी गिफ्टेड विथ द कलीग्स ही हैड. लाइक यू कैन एवरीवेयर यू कैन सी दैट ही हैव हेल्प ऑफ समवन इन डेवलपिंग समथिंग. So he had real good colleagues, you know, in helping him to administer. So the Cornwallis Code was nothing but, you know, a system of comprehensive coding system for each function, administration, judicial, police, commercial, fiscal, any kind of all type of domains. And there was a comprehensive code that how the administration should function. And as I've already said that he was very much influenced by the Montesquieu. And that's why the code was based upon the principle of Montesquieu, the suppression of powers. Okay? And also, the very, very, very important provision, the permanent settlement which was brought by Cornwallis. Oh my God. The permanent settlement or the Zamindari system, which was enacted in 1793, was also a very good provision of Cornwallis code. I mean, not very good by our sense, but very good for the company. In this permanent settlement, basically, the settlement had, you know, fixed the land revenue, and through zamindars, the company would be receiving the land revenue, and zamindars would be collecting it from the peasants. But why this system was actually a failure was because the company thought that since they were settling the land revenue once for all, I mean, that's why it is named as permanent, it could not be raised. So what they did, that they set the land revenue to a very high level. Now zamindars were, first of all, they failed in the beginning to pay that, and even when they were able to pay, what happened that, you know, the life of peasants became miserable, because the zamindars would do like anything to extract the money, maximum money they could, because obviously they had to pay the high land revenue, and also they had to keep their profits to them. So this settlement was actually a failure because of it, and we will see there will be different kind of land revenue reforms in the coming years. Okay. ओके, तो मैं जल्दी से हिंदी में समझा देती हूँ कि कॉर्नवालिस ने कॉर्नवालिस कोड लाए थे वो जॉर्ज बार्लो के हेल्प से. और एक चीज आप नोटिस करना कि कॉर्नवालिस हर चीज बहुत, तो आप देखना उनके पास किसी ना किसी की हेल्प है, तो ही वॉज रियली गिफ्टेड. उनके पास काफी अच्छे अच्छे कलीग्स थे उनको हेल्प करने के लिए, वेरी इंटेलिजेंट कलीग्स जो कह सकते हैं हम. और ये जो कॉर्नवालिस कोड था, ये सिंपली आप समझ लो एक कॉम्प्रिहेंसिव कोड होता है ना, जिसमें लिखा हुआ है कि एडमिनिस्ट्रेशन की डिफरेंट फंक्शंस को कैसे कैसे कैरी करना चाहिए एफिशिएंट बनाने के लिए. तो एडमिनिस्ट्रेशन हो, जुडिशियल हो, पुलिस हो, कमर्शियल हो, फिस्कल हो ना, फिस्कल यानी इकोनॉमिक रिलेटेड. तो आप ये सारी चीज़ें कितने अच्छे से उस कॉर्नवालिस कोड में लिखी हुई थी कि होता है ना एक बेस्ट कॉम्प्रिहेंसिव सिस्टम निकल कर आए. और जैसा मैंने कहा था कि ये बहुत इन्फ्लुएंस थे
तो इसीलिए ये जो कोड था ये बेस्ड था ऑन द प्रिंसिपल ऑफ मॉन्टेस्क्यू, द सेपरेशन ऑफ पावर्स, जिसमें ये बिलीव करते थे कि अब सेपरेशन ऑफ पावर्स लाओ, उससे स्पेशलाइजेशन आता है, तो सेपरेट करो, एक इंसान के हाथ में ज्यादा पावर मत दो, ठीक है। और इन इस कोड का सबसे अच्छा जो प्रोविजन था वो था आपका परमानेंट सेटलमेंट, जिसको जमींदारी सिस्टम भी बोलते हैं, और जो 1793 में इनएक्ट हुआ था। और इसके अंदर क्या था, क्योंकि इसके नाम में ही देखो परमानेंट लिखा हुआ है, तो मतलब क्या था कि इसमें लैंड रेवेन्यू को एक ही बार फिक्स कर दिया। लेकिन ये फेल इसीलिए हो गया क्योंकि एक ही बार फिक्स करने के चक्कर में इन्होंने इतना हाई लैंड रेवेन्यू फिक्स किया था कि पहले पहले तो शुरू में जमींदार लोग जब अच्छी भी फसल हो रही थी तब भी वो लोग पहले तो ठीक से पे नहीं कर पा रहे थे, और जब मान लो उनकी सिचुएशन सुधर भी गई ना, तब भी इतना हाई था लैंड रेवेन्यू कि मतलब आपका वो पेजेंट से एक्सट्रैक्शन करने में पेजेंट्स की हालत तो बिल्कुल ही मिजरेबल हो गई। तो इसीलिए ये सिस्टम वॉज अ रियल फेलियर, ठीक है, क्योंकि कुछ भी चीज को आप पूरे जीवन परमानेंट तो नहीं रख सकते हो, यू हैव टू रिवाइज इट टाइम्स के साथ और सिचुएशन के हिसाब से भी, कि मान लो ड्रॉट आ गया तो आपको रेवेन्यू चेंज करना चाहिएगा। यहाँ पे वैसा कोई प्रोविजन ही नहीं था, परमानेंट मतलब परमानेंट, कुछ भी हो जाए उनकी लैंड रेवेन्यू फिक्स्ड है, तो इसीलिए ये एक प्रॉब्लम हुई थी। और ये एक चीज याद रखिएगा कि परमानेंट सेटलमेंट में थ्रू जमींदार कंपनी कलेक्ट करती थी लैंड रेवेन्यू, डायरेक्ट नहीं होता था, ठीक है। तो मतलब जमींदार पेजेंट से कलेक्ट करेंगे, किसानों से, और फिर जमींदार कंपनी को पे करेगा, ठीक है। तो ये था, ओके ओके अगर पुलिस रिफॉर्म्स की बात करें तो जो डिस्ट्रिक्ट जज थे, द डिस्ट्रिक्ट सॉरी इफ वी टॉक अबाउट पुलिस रिफॉर्म्स, द डिस्ट्रिक्ट जज ही कंट्रोल्ड द पुलिस एंड ईच डिस्ट्रिक्ट वाज डिवाइडेड इनटू थानास और पुलिस सर्कल्स लाइक वी हैव इवन राइट नाउ अबाउट 20 स्क्वायर माइल्स, लाइक द यूजुअली इट वुड बी अबाउट 20 स्क्वायर माइल्स and these thanas or police circles would be under an Indian officer. Now we have to notice that the officer was Indian, who was called the daroga, as I think even now it is called daroga, and these darogas were assisted by constables under them. Okay, so basically I have not written it here, but this reform was not actually so much appreciated because the darogas were like considered, you know, very powerful in their districts, so they exploited the people over there. So this reform was not that much successful of Cornwallis. Okay, एक बार हिंदी में मैं समझा देती हूँ कि जो डिस्ट्रिक्ट जज थे वो पुलिस को कंट्रोल करते थे, ठीक है, और हर डिस्ट्रिक्ट में जो थानाज हो, हर डिस्ट्रिक्ट को थानाज और पुलिस सर्कल्स में डिवाइड कर दिया जाता था। मतलब आप अभी जैसे होता है ना, हर थोड़े थोड़े डिस्टेंस पे आपके थानाज होते हैं, उसका अपना एक एरिया होता है, तो वैसे ही था तभी भी, अबाउट 20 स्क्वायर माइल्स में एक थाना होगा, पुलिस सर्कल होगा, और वो किसके अंदर होगा, एक इंडियन ऑफिसर के अंदर। अभी यहीं पे एक इंडियन ऑफिसर आपको दिख रहा है कि हाँ चलो कोई भी चीज में कहीं पे हाई पे एक इंडियन ऑफिसर था, तो यहाँ पे इंडियन ऑफिसर था जिसको हम दरोगा बोलते थे, ठीक है, और आई थिंक अभी भी दरोगा बोलते हैं, तो दरोगा बोलते थे। और इस एक दरोगा के अंदर काफी सारे कॉन्स्टेबल्स होते थे उनको हेल्प करने के लिए। अभी इस रिफॉर्म की काफी ज्यादा तारीफ नहीं की गई है कॉर्नवालिस की, क्योंकि जैसा बोला गया है कि दरोगा काफी पावरफुल हो गए थे अपने डिस्ट्रिक्ट्स में, और इसीलिए बहुत एक्सप्लॉयटेशन भी होता था उनकी तरफ से, तो ये काफी ये उतना ज्यादा सक्सेसफुल रिफॉर्म नहीं था कॉर्नवालिस का। ओके ओके अदर रिफॉर्म्स की अगर बात करें तो सॉरी इफ यू टॉक अबाउट अदर रिफॉर्म्स, लॉर्ड कॉर्नवालिस ही रिफॉर्म्ड द बोर्ड ऑफ ट्रेड, द इफ यू रिमेंबर द बोर्ड ऑफ ट्रेड यूज टू मैनेज द कमर्शियल इन्वेस्टमेंट्स ऑफ द कंपनी, द कमर्शियल अफेयर्स ऑफ द कंपनी, सो ही रिफॉर्म्ड दैट। एंड ही विद द एड ऑफ चार्ल्स ग्रांट he eradicated numerous abuses and corrupt practices, as we have seen even in administration he purified the civil services, so I think he brought the same thing even in trading practices. So what we can really say that Cornwallis was one person who was like for eradicating corruption, he was not at least favoring corruption, so wherever possible he was eradicating corruption, be it administrative services, civil services, or the trading services. Okay, also fair treatment was given to weavers and Indian workers, so I think this was a good sign. Okay, अभी एक बार हिंदी में सुन लेते हैं। तो ये जो है आपका, इन्होंने बोर्ड ऑफ ट्रेड को रिफॉर्म किया था। बोर्ड ऑफ ट्रेड
कंपनी के कमर्शियल अफेयर्स को देखती थी, कमर्शियल इन्वेस्टमेंट्स को देखती थी, तो इन्होंने उनको रिफॉर्म किया था. और अगेन इनके कलीग थे चार्ल्स ग्रांट, तो उनके उनके हेल्प से इन्होंने काफ़ी सारे अब्यूजेस, करप्ट प्रैक्टिसेस, मतलब गलत प्रैक्टिसेस जो चल रही थी कंपनी में, उन सबको हटाया था. तो व्हाट वी कैन सी कि इनके अंदर एक चीज़ तो था कि करप्शन हटाने की बहुत कोशिश करते थे कि एफिशिएंसी आ जाए एडमिनिस्ट्रेशन में, सर्विसेज में, कोई भी तरीके की सर्विसेज हो, सिविल सर्विसेज हो, फिनेंशियल सर्विसेज हो, ट्रेडिंग सर्विसेज हो, तो हर जगह अगर करप्शन नहीं रहेगा तो ज़्यादा एफिशिएंट होगा सिस्टम. तो कॉर्नवालिस का ध्यान उस पर तो था, करप्शन हटाने पर. और जो एक थर्ड पॉइंट हम देखते हैं जो काफी अच्छा पॉइंट है कि इन्होंने वीवर्स और इंडियन वर्कर्स को फेयर ट्रीटमेंट दिया था. आप देख ही रहोगे कि बहुत एक्सप्लॉयटेशन आएगा, आप आगे पीछे देखना आते रहेगा, तो कॉर्नवालिस ने वैसा नहीं किया था. ही गेव फेयर ट्रीटमेंट टू वीवर्स एंड इंडियन वर्कर्स. ओके, इफ नाउ इफ द फाइनल एस्टिमेट ऑफ कॉर्नवालिस इज डन, सो ही इज कंसिडर्ड एज अ ब्लू ब्लडेड एरिस्टोक्रैट, लाइक अ ट्रू एरिस्टोक्रैट. And he was an ardent patriot, as we have seen that he was like the enthusiastic soldier of American War of Independence, the respected one. And his life is considered as an embodiment of duty and sacrifice, as we have seen, a soldier he was. So I think duty and sacrifice was anyways like marked on him. Also, he was fearless because when he perceived that, you know, Tipu was a danger for the British, so he ignored the policy of non-intervention of the company, and he like boldly discarded it and fought against it just to keep the, you know, Britishers powerful. So as we can see, he was fearless. Also, he is considered as the parent of the Indian administrative service. As we have seen, he brought so many reforms in Indian civil services, in the administrative services. So he's like, he may be regarded as a parent of the Indian administrative service. He also brought, I think, the, you know, appointment on the basis of merit in the Indian civil service. So yeah, okay. अभी एक बार हिंदी में अगर बात करें तो कॉर्नवालिस के बारे में ये कहा जाता है कि काफी ट्रू एरिस्टोक्रेट थे. आप मैंने आपको पहले ही बोला कि इनकी काफी अच्छी पहुंच थी, बहुत ही इन्फ्लुएंशियल इंसान थे, तो ये अच्छे एरिस्टो मतलब बहुत ट्रू एरिस्टोक्रेट थे, हाई फाई वाले इंसान, अच्छे मतलब ऊपर के लेवल के इंसान थे, ऑफिसर थे ये एक तरीके के, नोबल्स वाली फैमिली से बिलोंग करने वाले, और पेट्रियॉट थे, क्योंकि हमने देखा है इनका बहुत अच्छा कंट्रीब्यूशन था अमेरिकन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस में. इवन सरेंडर कर गए थे लास्ट में, लेकिन उनके रेस्पेक्ट पर आंच नहीं आई थी, वो बहुत रेस्पेक्टेड सोल्जर थे अमेरिकन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस के. उसके बाद ही इनको इंडिया का गवर्नर जनरल बनाया गया था. तो ट्रूली ही वॉज, अब वो सोल्जर थे तो ऑब्वियसली उनके लाइफ को वो ड्यूटी और सेक्रीफाइस का, यू नो, रिमार्क माना जाता है. तो ये एक चीज है. दूसरा है कि फियरलेस थे, काफी निडर थे, इनको डर नहीं लगता था. इसीलिए इन्होंने जब देखा कि टीपू सुल्तान की पावर बढ़ रही है, तो इन्होंने जो पॉलिसी ऑफ नॉन इंटरवेंशन जो फॉलो करना था ब्रिटिश को, वो उन्होंने डिस्कार्ड किया कि मुझे फर्क नहीं पड़ता पॉलिसी से, मुझे इसको रोकना है क्योंकि ब्रिटिश का पावर कम नहीं होना चाहिए. तो वो उन्होंने किया, वॉर भी किया, लास्ट में मराठास के हेल्प से जीत भी गए. तो उसके बाद लास्ट में अगर हम लोग देखें तो इनका जो सबसे कंट्रीब्यूशन अच्छा रहा है वो सिविल सर्विसेज में रहा है, और इसी के लिए इनको इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस का पेरेंट भी कहा जाता है. सो हमने देखा कि प्योरिफिकेशन लाए, ऑनेस्टी लाए सिविल सर्विसेज में, फिर आपका अपॉइंटमेंट्स को मेरिट पे लाए वो आपका सिविल सर्विसेज में. सो वी कैन सी दैट फॉर सिविल सर्विसेज उनके रिफॉर्म्स सही में कुछ रिमार्केबल है. ऑल्सो इफ द क्लोजिंग ऑफ द लेसन इज हियर नाउ, सो आफ्टर कॉर्नवालिस सर जॉन शोर वॉज मेड द गवर्नर जनरल फ्रॉम 1793 टू 1798, बट हिज एडमिनिस्ट्रेशन वॉज अनइवेंटफुल. आई मीन देर वर नो लाइक यू नो इंटरेस्टिंग इवेंट्स. So there is no chapter related to him. The next chapter will be of Lord Wellesley, very very important person. So we'll see him in the next chapter. Okay, और हिंदी में अगर अनुवाद करें इसका, तो कॉर्नवालिस के बाद गवर्नर जनरल जो आए थे वो थे सर जॉन शोर, जो 1793 से 98 तक गवर्नर जनरल थे इंडिया के. लेकिन इनके एडमिनिस्ट्रेशन में कुछ
खास रोचक चीजें नहीं हुई, तो इसीलिए तमिलनाडु क्लास 12 में इनके ऊपर चैप्टर नहीं है. और अगला जो चैप्टर है वो आपका लॉर्ड वेलेसली पे होगा. तो मिलते हैं लेसन 3 में. तब तक के लिए खुश रहो, आबाद रहो, अच्छे से रहो, एंड स्टडी वेल, वर्क हार्ड, एंड टेक केयर ऑफ योर हेल्थ. ओके, बाय बाय. लेसन 2 एंड्स हियर. देयर विल बी नो पार्ट्स, नो पार्ट्स, यही है बस. ओके, बाय बाय.